नया साल 2025 शुरू होने से पहले कुत्ते को खिला देना, ये एक छोटी सी चीज, जितना पैसा चाहिए उतना मिलेगा। नए साल में पूरी दुनिया आपके तलवे चाट लेगी, जो सोचोगे वह आपको मिल जाएगा। नए साल की शुरुआत में ही इतना धन दौलत आएगा कि आप संभल भी नहीं पाओगे। जी हाँ दोस्तों, नया साल बस कुछ ही दिनों में शुरू होने वाला है, और यकीन मानिए, अगर आप कुत्ते को चुपके से यह छोटी सी चीज खिलाते हैं तो आपका शनि इतना मजबूत हो जाएगा कि जिस काम की शुरुआत करोगे वह काम तुरंत सफल हो जाएगा। अगर किसी का प्रेम पाना हो, अगर किसी से प्यार करते हो और उससे शादी करनी हो, तो वह भी हो जाएगा।